पार दूसरा भी नया तो चार जो लड़के का इसमें पर छह बार दिया नया तो तुम्हारे सभी बार कैट को लगाते हैं दूसरा नाम पार दूसरा भी नया तो चार का इसमें पर छह

बदिर <laughs> माली साहब इन्होंने पिछले दिन ही हरे वालों बहादुरी के इन्हों का करना कह लिया जोदा दाया जी बालू साहब वाजबंदी जी इन्होंने

اڪا ڪي سڏو جو جيڪا ڪري پئي ٿي ڪي سڏو ڪڏهن ڪڏهن ٻه ٻه کٽريا جو پائي نه آندو آهي

बहत वॾी मुक़ाबले लगते हैं मधाना के जेल है दो दो

कमेटी वलो फैसला नलिया बरदन रखण खे बजे चंदा वापस बेगा पर चाह वापस पुखां बरसन मिलोगा नलियां तरतालीपन लोग पिंड पदर के मुकाबले करवाए जाएंगे चौबीस पच्ची छब्बी नवंबर पिंड के मैनेजी धरती से उसे बालीवाल पिंड पदर के मैनेज पच्ची तरीको करवाई जाएगी सारे भीर बेनती है इसे तरह पुजना पूरा ग्रेगा ज़ोर आया दूे पासे खिलाई माने हा जेकी सही आहे पटण जी मजबूर शरीर फर्क बि कुझु ज़रूरी हरिंदर जेको साम्हूं कोशिशि करी जी कोशिशि करण लॻे सो नंबर रहे से पंद्रहं नंबर हशियारपील जलंधर जी गेम सोलह नंबर

फा लगा ही जफा लगता है पूरा बन चुका जाति कहें देखो सामने मारते हैं फास्या चार वगू खेल मैदान में सोमी है नौजवान ने फलेर खान फलेर खान ड सकता तो जकना मुंडा भी तेज पर देखो सामने वाह क आप ही आपस है जी ने कोई मुकाबला देखो सामने पर जब जगत जारी है वाह समा केंद्र भी

नौजवान जफ़ा लाॾा बिन करे इंगलैंड है उसे बनता अंतरराष्ट्रीय कबड्डी वर्गी अगली कब्जी देखो पांच नौजवान की मैं देखता बड़ी इस वे चलता कि सोनी के मुकाबला प्यारा भी कहते हैं पहली बार कमेटा को विशेल आया जंग कबड्डी लड़की हुई ਮਾਲੀ ਤੇਸੀ ਮੇਘਪੁਰ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨੇ